भजन को तो हर कोई गाता है। जरा उठाओ बिल्कुल सीधे हाथ और मिलकर कह दो क्या कि माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी, माँ का रूप है सुहाना मैया ओढ़े चुनरी। हाँ ओढ़े चुनरी कि मैया ओढ़े चुनरी, ओढ़े चुनरी कि मैया ओढ़े चुनरी। माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी। पूर्णगिरी में जाकर देखो बड़ी जोर का मेला, पूर्णगिरी में जाकर देखो बड़ी जोर का मेला, पूर्णगिरी में जाकर देखो बड़ी जोर का मेला, पूर्णगिरी में जाकर देखो बड़ी जोर का मेला। मंदिर अंदर चलकर देखो चढ़े नारियल, मंदिर अंदर चलकर देखो माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी। ताली लगा के दरबार में जय हो, उठा के हाथ दरबार में जय हो। क्या बात है, लगा के ताली दरबार में जय हो। और आइए कहा है क्या कि नैना देवी जाकर देखो बड़ी जोर का मेला, नैना देवी जाकर देखो बड़ी जोर का मेला, नैना देवी जाकर देखो बड़ी जोर का मेला, नैना देवी जाकर देखो बड़ी जोर का मेला। मंदिर अंदर चलकर देखो चढ़े नारियल बोला कि माँ का रूप है सलोना, हाँ ओढ़े चुनरी कि मैया ओढ़े चुनरी, ओढ़े चुनरी हो मैया ओढ़े चुनरी। कि माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी, ओ माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी। बोलिए पूर्णगिरी मैया की जय हो। दोनों हाथ खोलकर आहा, जय हो। क्या बात है, लगाओ ताली दरबार में जय हो। आहा, और सुनिएगा वैष्णो देवी जाकर देखो बड़े जोर का मेला, वैष्णो देवी जाकर देखो, वैष्णो देवी जाकर देखो बड़ी जोर का मेला, वैष्णो देवी जाकर देखो बड़ी जोर का मेला। मंदिर अंदर चलकर देखो चढ़े नारियल गोला कि माँ का रूप है सलोना मैया, हाँ ओढ़े चुनरी कि मैया ओढ़े चुनरी, ओढ़े चुनरी हो मैया ओढ़े चुनरी। कि माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनरी। जय हो। क्या बात है, ताली लगा के रहो दरबार में जय। क्या बात है, आहा, लगा के ताली दरबार में जय। और सुनिएगा यशवंतरी में जाकर देखो बड़े जोर का मेला, यशवंतरी में जाकर देखो बड़े जोर का मेला, यशवंतरी में जाकर देखो बड़े जोर का मेला। यशवंतरी में। अच्छा ये बताइए कि किन भक्तों को पता है यशवंतरी मंदिर कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है? पीलीभीत में, बड़े ही नजदीक में है। कहाँ है? कभी इस मेले में गए हैं आप लोग? कौन कौन गया है, जरा हाथ उठाओ। कौन कौन गया है? बस 2-3, इधर से माता बहने नहीं गई, जरा उठाओ हाथ और कह दो क्या यशवंतरी में जाकर देखो बड़े जोर का मेला, यशवंतरी में जाकर देखो बड़े जोर का मेला। मंदिर अंदर चलकर देखो चढ़े नारियल गो
ढोलक की नहीं, आप लोगों की तालियों की आवाज आनी चाहिए कि माँ का रूप है सलोना मैया, कि माँ का रूप है सलोना मैया, ओढ़े चुनेरी, हाँ ओढ़े चुनेरी। अच्छा एक बार गा दो, इस मैया से कह दो कि माँ कि आज भक्तों ने मैया लगाया बड़े जोर का मेला, आज भक्तों ने मैया। इस मेले में कौन कौन आए हैं जो आज मेला लगा है यहाँ पर, इस मेले में कौन कौन आए हैं? उठा बिल्कुल सीधे हाथ और मिलकर कह दो कि माँ कि आज भक्तों ने मैया लगाया बड़े जोर का मेला, आज भक्तों ने मैया लगाया बड़े जोर का मेला। मंदिर अंदर चलकर देखो चढ़े नारियल गोला, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनेरी, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनेरी, हाँ ओढ़े चुनेरी कि मैया ओढ़े चुनेरी, ओढ़े चुनेरी मैया ओढ़े चुनेरी, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनेरी, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनेरी, माँ का रूप है सलोना मैया ओढ़े चुनेरी। बोले सच्ची सच्ची दरबार की, बोलो दुर्गा मैया की जय हो। आइए, क्या नाम है बच्चे का? नित्यम माथुर माँ के दरबार में लेकर आए हैं 10 रुपए की अरदास। देखिए ये छोटा सा बच्चा माँ के दरबार में लेकर आया 10 रुपए की अरदास। और जब पता है बच्चे अरदास लगाते हैं, बच्चे अरदास जब कराते हैं तो क्या मांगते हैं? जब बच्चे अरदास कराते हैं तो पता है क्या मांगते हैं? जब भी जो कुछ मांगते हैं तो सिर्फ अपने मम्मी पापा के लिए मांगते हैं कि पापा भगवान मेरे पापा को ये चीज दिला देना, हे मेरी माता रानी और मेरी मम्मी को ये चीज दिला देना। क्योंकि बच्चे जो होते हैं ना वो भगवान का ही रूप होते हैं, और बच्चे जो कुछ मांगते हैं जब भी मांगते हैं तो दिल से मांगते हैं। ऐसे ही छोटा सा बच्चा आया दरबार में और कहने लगा, क्या सुनिएगा कि पंडित जी ने पैसों के बदले, माँ के दरबार में रुपए तो सिर्फ 10 हैं, लेकिन सुनिएगा मांगता क्या है, सुनिएगा कि पंडित जी ने पैसों के बदले, पंडित जी ने पैसों के बदले ये अरदास लगा देना, पंडित जी ने पैसों के बदले ये अरदास लगा देना, पापा को मोटर कार दिला दे, पापा को मोटर कार दिला दे, मम्मी को बंगला दिला देना, पंडित जी इन पैसों के बदले, पंडित जी इन पैसों के बदले, पंडित जी इन पैसों के बदले। ये अरदास हो गई छोटे से बच्चे की। और कोई भी भक्त अगर अपने नाम की अरदास लगवाना चाहते हो तो माँ के श्री चरणों में आकर के अरदास लगवा दें, क्योंकि आपकी अरदासें लगवाना इस दरबार में बहुत जरूरी है। जो आप अरदास लेकर आएंगे मेरी मैया रानी के दरबार में, माता रानी मेरी आपका हर संकट दूर करेगी। एक बार मिलकर बोलो सच्चे दरबार की, बोलो शेरा वाली मैया की। तो आइए चलते हैं महारानी के दरबार में और आइए कहेंगे क्या? ये 20 रुपए की अरदास देवेंद्र जी बरेली से माता रानी के चरणों में लेकर के आए हैं। माता रानी इनकी मनोकामना को पूरी करे। आइए माँ के श्री चरणों में भक्त आए और आकर के दरबार में कहने लगे कि माँ हो शेरा वाली, ये बताइए कि माँ के दरबार में आज भी कितने भक्त झोली भरवाने आए हैं? बिल्कुल सीधे हाथ। जो जो माताएं बहनें इस दरबार में झोली भरवाने आई हैं उठा ले बिल्कुल सीधे हाथ। और इधर से जितने भैया लोग बैठे ये झोला भरवाने आए हैं उठाए बिल्कुल सीधे हाथ। और मैया से कहने की माँ हो शेरा वाली जोता वाली भर दे मैया झोली खाली, आए हैं गोरी तू भैया, खोल दे मटकी की भैया, भैया रानी खोल दे मटकी की भैया। शेरा वाली जोता वाली भर दे मैया झोली खाली, आए हैं गोरी तू भैया, खोल दे मटकी की भैया, भैया रानी खोल दे मटकी
देखो, इधर जगराता और बीच वाली जिज्जी बातें कर रही है। कहते हैं कि गंगा जी के घाट पर लगी संतन की भीड़, गंगा जी के घाट पर लगी संतन की भीड़ और बहनी बहनी बतरान लगी तलो कुत्ता लेगा खीर। क्या बात है, एक बार ताली लगा दो जिज्जी के लिए। घुंघटा जलम्बर डाल दिया है, बस बातें बातें बातें। क्या बात है, बोलो सच्चे दरबार की। आइए खोल लो बिल्कुल सीधे हाथ और मिलके कह दो कि माँ, उठा के हाथ और कहेंगे कि माँ कि दासी तेरी मैया तुझको पुकारी, दासी तेरी मैया तुझको पुकारी, हर पल तेरी राह निहारे, हर पल तेरी राह निहारे, दे दो ना हमको दरसिवा मैया, आई है तोहरी तू बरिया मैया रानी, आई है तोहरी तू बरिया मैया रानी, आई है तेरी तू बरिया। तेरा बाली जोता माली भर दे मैया झोली खाली, आई है तोहरी तू बरिया, खोल दे मटकी की बरिया मैया रानी, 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 खोल दे मटकी की बरिया। बोलो दुर्गा मैया की जय हो, बोलो सच्चे दरबार की। जय हो। क्या नाम था आप लोगों का? बेनाम, रामकली, चंपा चमेली, हाँ चंपिया, अच्छा किरण, और इधर सुमन। क्या बात है, आपके बाल भी वैसे ही लग रहे हैं। अब बताओ, प्रेमवती, प्रेम की बती। आइए, इन सभी हमारी बहनों ने माँ के दरबार में आकर के अरदास लगाई, माँ के श्री चरणों में आई हैं और आकर के दरबार में कहने लगी, क्या सुनिएगा। हो आज खुशी से झूम रहा दिल और ना जाने क्या बात है। अच्छा आप लोग बताओ कि आज कौन